दोस्तों आप दोबारा सच चुके हैं हैशटैग अनमोल जिम की वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं लूज स्किन एंड प्लस चेस्ट फैट। ओके दोस्तों, आपको हम पहले बताते हैं, अगर आपको जिम ट्रेनर कोई अच्छा मिले या कोई बुरा मिले, आपको अपने ऊपर फोकस रखना है कि मैं कैसी जिम कर रहा हूँ। और आपको मैं ऐसी 5 एक्सरसाइज बताऊँगा, अगर वो आपने 7 दिन मतलब 1 हफ्ते में कंटिन्यू कर ली तो आपके, मैं बता रहा हूँ, जिसका फैट बहुत है वो 7 दिन में उसके 6 पैक आ जाएंगे। अब आप सोच रहे होंगे मैं मजाक कर रहा हूँ, ये मेरे भाई से पूछ लीजिए। तन्मय बता दो वो अपने गाइस को कि अगर हम 5 एक्सरसाइज फॉलो करेंगे जो मैं इनको बताने वाला हूँ, क्या उससे 6 पैक आते हैं ना? हाँ। तो दोस्तों देखो, हमारा भाई भी कर रहा है, उसको फॉलो जरूर करना। लाइक एंड सब्सक्राइब। बाय।